मतलब दे डोंट वांट लोकां दी गल होवे। असी मियां मिठू बन के ते हां जी करन नहीं गए, लोकां दी गल करन गए आ। ते सानू इस गल दा दुख है कि इह तां धक्केशाही है, इह मतलब लोकतंत्र दा कहान है, मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी है। तुसी आपदे साथियां नू पुछ लो असी की गलत कहता। जे कोई गलत गल कही जा रही है, झूठी गल कही जा रही है, साडा फर्ज बनता है उन्हूं रिकॉर्ड ते लियाउणा। सुखबीर जी दी एक चिट्ठी कढ ली जिहड़ी लिखी सी, मैनू एक गल दस दिओ, 23 जून की चिट्ठी, और चिट्ठी के अखीरले पैरे भी पढ़ लियो। सुखबीर जी ने कहा कि दिल्ली नाल जे कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए है असी चलांगे, और उस तो बाद लोकसभा च कांग्रेस तो भज गई। सुखबीर जी ने उत्थे अपोज किया, भैन जी ने इस्तीफा देता। इन्हां गल्लां दी कोई रेलेवेंस है? जान बुझ के ड्रामा रचना। और सब नू पता फिक्स्ड मैच कौन खेड रहा भाजपा नाल? एक मिनट जी, प्रताप सिंह बाजवा कहिंदे, शमशेर सिंह दुल्लो कहिंदे, अद्धी कांग्रेस कहिंदी है, इन्हां दे आप दा MLA कल जी ने थोनू एड्रैस किया, वो आप कहिंदा कि माफिया राज चल रहा, 1% सारी मलाई खाई जा रही है, 99% तो दसो असी की गलत गल कहती। सानू हाउस चो इसलिए कढ़ता, इस तरह इशारे पुछ पुछ के की कढ़ दा मैं? देखो हले ताजा ताजा फैसला होया, फिर वो पुलिस वाले, मैं धन्यवादी हाँ जिहड़ा अंदर वाचन वार्ड स्टाफ है, असी अंदर बह गए तो सानू कहिंदे सर आ जाओ, असी क्या भरा तुसी दुध पुत की सहु खा जाओ, कि घर घर नौकरी देती आप उठ के बाहर चले जाओ, दुध पुत की सहु खा जाओ, कि थोनू DA दियां किश्तां मिल गईयां, थोड़े अरेयर मिल गए, पत्ते मिल गए, उठ के बाहर चले जावांगे। एक बंदे ने भी उसे हामी नहीं भरी। असी क्या तुसी दुध पुत की सहु खा जाओ कि बिजली 5 रुपए यूनिट मिल रही है, असी बाहर चले जावांगे। वो बेचारे कहिंदे साडी मजबूरी है, ਤੁਸੀਂ ਉੱਠ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਇੱਜਾ ਵਿਗਾੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗਾ। ਚੱਲ ਭਾ, ਬਜਟ ਸੈਸ਼ਨ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਇਸੇ ਲਈ ਕੱਢਿਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕੈਗ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਝੂਠ ਬੋਲਦੀ। ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਰਜ਼ ਦਾ ਭਾਰ ਦੁੱਗਣਾ ਹੋ ਜੂ, ਤੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਿਛਲੀ ਬਜਟ ਸਪੀਚ ਕੱਢ ਲਓ, ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇਕਨੋਮੀ ਬੈਕ ਔਨ ਟਰੈਕ, ਤੇ ਝੂਠ ਕੌਣ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸੀ? ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਰਾਮਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰਚਨਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੀ 2013 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੇਲੇ ਕੰਟਰੈਕਟ ਫਾਰਮਿੰਗ ਦਾ ਐਕਟ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੱਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ, 13 ਨੂੰ ਐਕਟ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਮਗਰ ਉਹਦੀ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਨੀਆਂ ਸੀ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲੈਵਲ, ਸਟੇਟ ਲੈਵਲ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈਆਂ। ਐਕਟ ਲਾਗੂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, 4-3 ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, 4 ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਉਸ ਐਕਟ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਜਦੋਂ 3 ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ 2006 ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਐਕਟ, 2013 ਸਾਡਾ, 2017 ਔਰ 2020 ਜਿਹ 'ਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮੰਡੀ, ਈ ਨੈਮ, ਕੰਟਰੈਕਟ ਫਾਰਮਿੰਗ, ਵਨ ਮੰਡੀ, ਵਨ ਨੇਸ਼ਨ, ਵਨ ਸਟੇਟ, ਵਨ ਮੰਡੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿਓ। ਉਹ ਡਰਾਮਾ ਦੇ ਰਚੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਰਾਹਤ ਮਿਲਣੀ ਹੈ? ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਕਾਫਲਾ ਲੁੱਟਿਆ ਕੀ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੀ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਰੋ, ਤੇ ਉਹ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿਣਗੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੀ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨਾ। ਸਰਕਾਰੀ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਤਰਫਾ ਬਜਟ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਉਸ ਬਜਟ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕਰੂ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੱਢ ਲਓ 4 ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ ਆ, 2000 ਕਰੋੜ ਪਿਛਲੇ ਬਜਟ 'ਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਲਈ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜੀ, 90,000 ਕਰੋੜ ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਹੋਏ ਜਿਸ ਸੱਚਾਈ ਅੰਦਰ ਸੁਣ ਕੇ ਹੀ ਰਾਜੀ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਤਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਲੜਦੇ ਰਵਾਂਗੇ, ਅੱਜ ਸਲਾਹ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਵੇਂ ਲੜਾਈ ਲੜਨੀ ਹੈ, ਲੜਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਮਜੀਠੀਆ ਸਾਹਿਬ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਅੰਦਰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੋਨੋਂ ਦੋਗਲੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅੰਦਰ ਕੁਝ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਬਾਹਰ ਕੁਝ ਕਰਦੇ, ਕਿਸਾਨੀ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਹਾਮੀ ਭਰੀ ਸੀ, ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਸਭ ਮੁੱਕਰ ਗਏ ਸੀ ਦੋਨੋਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੋਗਲਾ ਜੇ ਕੋਈ ਚਿਹਰਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੈ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਹੈ ਤੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਜਪਾ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਕੋਸਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਰੈੱਡ ਕਾਰਪੇਟ ਕਾਹਦਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ? ਔਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ
कर रहे हो गवर्नर नूं रेड कारपेट बिछा रहे हो, दूजे पासे ड्रामा कर रहे हो असीं घराओ करन चले। यू कैन नॉट फूल द पीपल ऑफ पंजाब। लोग बड़े सियाने है, तुसी धोखा दे सकते हो मगर इस तरह मूर्ख नहीं किसी का बना सकते। और जाके अमित शाह नाल तां मुलाकात कर लिया, गुफ्तगुआं कर लिया, ते फिर उहदा उत्थे जिहड़े किसान बैठे सी उहनां दा की कीता अज। और दूजी गल, किसान की मंग करते हैं कि बिल रद्द होण, अमेंडमेंट मंगी किसी ने नहीं, वो आप रौला पाउंदे। इसलिए जिहड़ा रल मिल के अंदर बह के थोड़ी गिनती वध है, तुसीं धक्के नाल जिहड़ा मर्जी कर लो, स्पीकर साहब पक्षपाती रवैया प्ले कर लैन, बट दैट विल नॉट सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ पंजाब। विरोध आम आदमी पार्टी भी कर रही है, देखो ये मैं ना की कर रहे नहीं कर रहे। जो महंगी बिजली की गल हुई है, हाँ चोना की धांधली वेले जरूर उठे है, महंगी बिजली जब हुई है उत्ते नहीं उठे, उदो साडे शर्मा जी उठे, और जो जवाब नहीं संतुष्टि मिलिया, जवाब सही नहीं मिलिया, झूठ बोलिया जा रहा सी यार, चार साल झूठ सुन लिया लोगों ने, झूठ सुन नहीं आए है, असलियत करना है। तुसी सच मनो और कहो हाँ साढ़े ते कमी पेशी रह गई, असी कहांगे चंगा जी छे महीने च सुधार कर लो। और वडाला साहब ने एक बारी स्पीकर ने कहा कि चलो थोड़ी गल दा जे थोनू गल कोई ठीक नहीं लगती, मैं कहा स्पीकर साहब गल सही हो जाए। वडाला साहब ने कंसलीटरी नोट भी कोशिश की थी कि नहीं, मगर जो इशारा थल्यों हो गया इधर कि चक दे कम, वो कहना चक दे ते फिर की बनूगा चाहिए मां भाषा च। मगर जे नहीं होंगे चलो मैं कहना फिर अगला कम कर दो, पंजाब दे लोकां दी तां जान बख्शो, उन्हां नूं राह दे दो, उस वेले भी झूठ जेड़े लागू तां सेंटर ने करते, स्टेट कोल अधिकार है, स्टेट कोल जेड़ा अधिकार है कि एग्रीकल्चर थले ये सारे पंजाब नूं मंडी ऐलानन। इन्हां दे साबका पीपीसीसी प्रधान बाजवा जी, राज्यसभा दे मौजूदा मेंबर एक्स मिनिस्टर, उन्हें भी यही चिट्ठी लिखी है, जेड़ा थोड़े अधिकार खेत्र है थले वो तो तुम फैसला नहीं करते, क्योंकि भाजपा नूं खुश रखना ते कहते रद्द करते रद्द हो जाने, तुसी आ करो। एक भी कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट ये गल कह दे कि पंजाब विधानसभा लोकसभा दे राज्यसभा दे कानूना नूं रद्द कर सकदा, असीं विधानसभा चो सारे इस्तीफा देवांगे, देवांगे जी, एवें झूठ मारी जांदे बदू। नहीं फिर किसानां नूं दिल्ली धरना देने दी क्या लोड़ थी, इत्थे बैठदे इत्थों रद्द होणे सी ते फिर सारे ओह लखां किसान सदाई आ जिहड़ा दिल्ली बैठे आ इत्थे बैठे, ओही तां मैं गल कह रहा एक एक गल मूर्ख बणाई। देखो गवर्नर ने की लिखिआ है कि बिल्स आर अवेटिंग प्रेजिडेंशियल असेंट, ओह तां मतलब गवर्नर कोल अवेटिंग ने कि उत्थे अवेटिंग ने, कांग्रेस की हत की सफाई चोरां दिल्ली जाके कहंदे जी विरोध करो दिल्ली का विरोध, असीं करांगे नाल चलांगे, मगर जिहड़ा वैट तुसीं लाउंदे हो सब तो वध डीजल पेट्रोल का, उहदा फैसला तो सुनाओ। पिछली बारी कहा सी असीं 5 रुपए घटावांगे, की होया फिर सब तो यह जद डीजल पेट्रोल के रेट वधे आ, इहदा शाम नूं भंगड़े पाउंदे आ कि बल्ले बल्ले हो गई, इहनां नूं लोकां नूं की दस्सो। थैंक यू।